तो हाँ जी गाइस, तुम्हारा भाई फिर से आ गया एक नई वीडियो में। तो भाई कुछ गीदड़ों ने इस लड़की को घेर रखा है और तुम्हारा भाई तो बहुत बड़ा शूटर है इस गेम में। आज इनको देखो उड़ा देता है। सबसे पहले गोली मारते हम बीच वाले में, ये परेशान ज़्यादा कर रहा है। तो ये ले बेटा तेरा बुला हाल, इसके फेफड़ों को मैंने कर दिया है पार। अब ये दूसरा है, ले भाई एक साथ एक तीर दो शिकार देख रहा, एक बेर में दो मार दिए। ले इसकी गोली मारी, ये हमारी गोली एकदम स्पीड से जाती हुई 3D टाइप से। ले भैया हमारा को कुत्ता कुत्ता यही ले भाई, हमने अब चीर उड़ाएंगे यहाँ से। इस बकरी को नहीं, हम इस भेड़िया को उड़ाएंगे। ये हमने चीर अपना शिकार छोड़ा और इसकी मार खचाक।